हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। गाइज हम अपने घर से 170 किलोमीटर दूर आ गए हैं नेहरू प्लेस, और आज हम 50-60 हज़ार 70 हज़ार में पीसी बिल्ड सर्च करेंगे। पिछली वीडियो में आपने काफ़ी ज़्यादा प्यार दिया जिसमें हमने 20,000 रुपीज़ का जो है पीसी बिल्ड सर्च करा था, और यहाँ से हमें एक पीसी बाय भी करना है अपने फ्रेंड के लिए। और आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स भी आ रहे थे कि 50,000 60,000 70,000 में एक पीसी बिल्ड करो, तो हम नेहरू प्लेस फाइनली आ चुके हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहें। सेकंड को बगल सिटी में 205 वही भी दे देंगे सारे 205 क्या लगाना था 70,000 रुपीज़ ओनली पीसी है ना सर? ओनली पीसी 70 तक में क्या क्या लगा दूं सर? मदरबोर्ड कौन सा डालूं? 60 डालूं 600 या 760 जेड सीरीज है ना ये 760 रैम कितनी डालूं? सिंगल बजट बचेगा तो करेगा सिंगल तो मेनली वीडियो एडिटिंग वाला वीडियो एडिटिंग में 240 mm लैपटॉप पे डालो 10-12 घंटा चलेगा फिर तो कम से कम भी 4-5-6 घंटे। क्योंकि रेंडरिंग पे लगा दोगे तो उसके बाद तो छोड़ना ही पड़ेगा जब तक वो रेंडर नहीं हो जाएगा। ये तो गर्म होगी। अभी वन ऑफ द बेस्ट कंपोनेंट्स डाले हैं ये। अब देखते हैं बजट में बैठा कि नहीं बैठा, उसके बाद प्लस माइनस दिमाग लगाएंगे। मतलब मेरे हिसाब से ये सब चाहिए एक कंप्यूटर में एडिटिंग करने के लिए, कम से कम भी। इससे कम में जाओगे तो फिर आप वेस्टेज ऑफ मनी हो जाएगा बस। 5 मैं ये चाह रहा हूँ, मैं खुद भी चाह रहा हूँ। मैंने क्या हो जाना समझ नहीं आया आप क्या बोल दो 5,000 रेडी हो जाओगे सिर्फ किसी सही मॉडल 70,000 70,000 नहीं आप कह रहे हो ना क्या गीगाबाइट का है और 650 वाट आपकी पावर सप्लाई डीप कूल का है 80+ वॉल्ट वाला। सारा चीज़ लेटेस्ट बताया आपको A to Z में। आप ये अपना मदरबोर्ड से लेकर ग्राफिक्स कार्ड से लेकर सारा अगर टीडीआर बोर्ड चाहिए आपको तो टीडीआर बोर्ड निकाल लेना ही खत्म हो गई अभी हो रहा है। जीपीयू अच्छा लगा लो एक बार में 36 Ti लगा के देख लेते हैं बजट होगा वरना 36 डाल दो। कब चाहिए आपको एक साल वाले हैं 11,700 वाला है कोई नहीं आप लगा हाँ वही सर 18,500 कैबिनेट आ गया बताइए क्या इशू है कोई इशू कोई इशू नहीं, बस थोड़ा सा डिस्कस कर लें फिर आपको बता देंगे।
लैपटॉप डेस्कटॉप i5 1000 में 13400 गेमिंग AC 10990 तो गाइस हमने 5-6 दुकानों से कोटेशन ले लिए और बाकी 1-2 दुकान पर और एक्सप्लोर करते हैं, उसके बाद आपको फाइनल कंक्लूजन बताते हैं। चलो सुभाष भाई, एक 70,000 रुपीज़ के अंदर पीसी बिल्ड चाहिए। काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे चैनल के ऊपर कि 60,000 70,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड सर्च करो नेहरू प्लेस के अंदर, तो उसी के सिलसिले में आया था मैं आपके पास। एक कोटेशन दे दीजिए मुझे इसको AMD के अंदर में चाहिए। आप इसमें 5600X लगा सकते हो सुंदर में। इंटेल में चाहिए। इंटेल में आप ये लगा लो, आपका i5 12 लगा सकते। ठीक है, इसी के हिसाब से बोर्ड लगा लो आप इसमें 20F760 वाईफाई DDR4। और एक अच्छा सा कोई भी कैबिनेट जिसमें आपका क्योंकि देखो आज ट्रेंड है आपका RGB का, तो RGB के अंदर आप ले सकते हो। इसमें सर्कल के भी हैं, गैलेक्सी का रेवोल्यूशन 05 है आपका, और जो आपने अभी आपने एंडस्पोर्ट का जो जिसका रिव्यू किया था वो भी लगा सकते हैं आप। सब उसी रेंज के अंदर के आपके सारे। देखो 12,900 का आपको ये आता है, प्रोसेसर आएगा। $64,850 में आपका ये पूरा, मतलब 65,000 में आपका ये i5 12 का 3060 के साथ में पूरा पीसी बिल्ड हो जाएगा इसके अंदर में। एक अच्छे कैबिनेट के साथ में आपका जो एयर कूलर है वो भी डाला इसमें। उसके साथ में आपको किसी को इसको ऊपर जाना है तो बाकी सब कुछ सेम रख लो आप। इसके अंदर प्रोसेसर हम इसमें 13400F भी लगा सकते हैं इसमें, जो आपका 30 जनरेशन का बिल्ड बन जाएगा। ठीक है, बस उसके अंदर कॉस्ट का जो डिफरेंस आएगा आपका वो आपका आएगा, देखो वो आपका 71,000 में आपका i5 13400F, हाँ वो बन जाएगा आपका। 65 में i5 12 के साथ में 3060 और i5 13 के साथ में आपको बन जाएगा। टोटल कॉस्ट उसका आ जाएगा आपका 71,000 के अंदर में। और इसमें 4060 लगा देंगे। 4060 आप लगाओगे उसके अंदर में तो उसकी कॉस्टिंग भी ऑलमोस्ट सेम ही आती है। 2,500-3,000 रुपये से डिफरेंस है आपको। तो गाइस हमने जो है अपना पीसी ले लिया है यहाँ से, और आपको एक आइडिया हो गया होगा कि 50,000, 60,000, 70,000 या 80,000 में आपको क्या मिल सकता है नेहरू प्लेस से। मैंने आपको 6-7 दुकानें दिखाई यहाँ पर, तो आपको एक हेल्प मिल गई होगी इससे कि क्या प्राइस वगैरह का क्या आइडिया मिल गया होगा आपको इस वीडियो से। तो बाकी मैंने जो पीसी लिया है उसकी वीडियो आने वाली है चैनल पर। स्पेक्स मैं आपको नहीं बताऊँगा अभी, तो उसके लिए आप स्टे ट्यून रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो गाइस इतनी सारी शॉप्स पर घूमने के बाद हम आ चुके हैं अपने घर नेहरू प्लेस से, और गाइस हमने जो है अपना पीसी बिल्ड ले लिया है। उसका मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। तो गाइस हमने पूरा कंपोनेंट्स ले लिए हैं। पूरे कंपोनेंट्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर नहीं दिखाऊंगा, इससे नेक्स्ट वाली वीडियो में पूरा पीसी बिल्ड करेंगे। हमने जो कंपोनेंट्स लिए हैं नेहरू प्लेस और मॉनिटर वगैरह सब कुछ लिया है हमने, मतलब फुल सेटअप आप उसको बोल सकते हो। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और गाइस इस वीडियो को बनाने का मोटिव ये है कि इस तरीके से छुपा के कैमरा में इसलिए ले जाता हूँ कि आप जब जाओगे एज ए कस्टमर तो आपका एक्सपीरियंस कैसा होगा नेहरू प्लेस के अंदर, वो चीज़ दिखाने के लिए मैं इस तरीके से वीडियो बनाता हूँ ये वाली। और आपको भी काफ़ी ज़्यादा ये वीडियो पसंद आती है, तो इसी वजह से हम आगे भी इस तरह के और वीडियोस लाते रहेंगे आपके लिए। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और कमेंट भी ज़रूर करें और थोड़ा सा गेस करने की कोशिश करें हमने कौन कौन से कंपोनेंट्स लिए हैं। तो गाइस बस इतना ही था इस वीडियो में। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।